आज हम बीफ की ऐसी रेसिपी लेके आए हैं कि जो कि बहुत ही मज़ेदार और डिफरेंट तरीके से बनती है, जो कि हम यखनी बीफ रेसिपी लेकर आए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहनें, कैसी हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगी। मैं भी ठीक हूँ आपके दुआओं के साथ। तो बीफ हमने ले लिया है, आप हड्डी वाला भी ले सकते हैं, गोल भी ले सकते हैं, तो आप जिस तरह का चाहें आप इसको ले सकते हैं। गोश्त हमने धो के बहुत अच्छा सा वॉश कर लिया। साथ में हमने एक प्याज लिया, लहसुन लिया हमने पूरी एक उसका, और साथ ही हमने 4 से 5 टमाटर लिए हैं। अदरक के हमने पीसेस काट लिए हैं, साबुत ही हमने इसको इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहले हमने प्रेशर में गोश्त डाल लिया है। गोश्त के साथ ही हमने एक प्याज का टुकड़ा और लहसुन इसके अंदर साबुत ही पूरी जो एक गुठली होती है वो जाएगी, और साथ ही हमने अदरक के 2 पीसेस कर लिए हैं, वो भी शामिल कर दिए हैं। टमाटरों को हमने दरमियान से काट के वो भी इसके अंदर शामिल कर दिए हैं। उसके साथ हमने साबित खड़ा मसाला डाले हैं, जिसमें हमने दालचीनी के टुकड़ा और एक हमने बड़ी इलायची शामिल की है, और कुछ 2-3 लौंग शामिल किए हैं। साथ ही हमने ब्लैक पेपर जो है हमने थोड़ी सी ब्रीक दरदरी सी कूट के इसके अंदर शामिल कर दी है, और इसमें थोड़ा सा हमने नमक शामिल किया है, यानी हाफ चम्मच के करीब आपने नमक शामिल करना है। साथ ही हमने 3 से 4 गिलास आपने इसके अंदर पानी शामिल करना है, और इसको 25 से 30 मिनट के लिए आपने इसको प्रेशर लगाकर रख देना है। और उसके बाद आपने देखना है कि कितनी मज़े की ये यखनी, और ये देखें साबुत ही हमारे मसाले रहेंगे, और बहुत ही मज़ेदार हमारी ये यखनी बनकर रेडी हो गई है। अब जो टमाटर थे वो बहुत हार्ड थे, इसके साथ ही हमने उनका छिलका उतार के अलग कर लेना है, क्योंकि छिलका हमें इस्तेमाल में नहीं लाएंगे क्योंकि वो हार्ड होता है। इसलिए हमने तमाम टमाटरों के छिलके उतार लिए हैं। ये गोश्त इतना मज़े का बनता है यखनी गोश्त कि आप तमाम गोश्त को पीछे भूल जाएंगे, और नमकीन गोश्त को तो आप भूल ही जाएंगे और कहेंगे हमें यही यखनी गोश्त वाला हमें बना कर दें। तो इतनी मज़ेदार और लजीज किस्म का ये देखिए हमारा गोश्त बिल्कुल गल चुका है। इसमें ज़रा जितनी भी कसर नहीं है, लेकिन गर्म बहुत है इसलिए मेरा हाथ टच नहीं हुआ। इसके साथ ही हमने गोश्त को अलग कर लेना है यखनी से, और उसके साथ ही हमने दूसरी एक कढ़ाई लेनी है। उसके अंदर हमने 3 से 4 जो है चम्मच जो है घी के शामिल करने हैं। घी हमने इसके अंदर ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना। साथ ही हमारा जो गोश्त था वो हमने उससे यखनी से अलग कर लिया है, वो हमने इसके अंदर शामिल कर देना है। और साथ ही जो इसके अंदर खड़े मसाले भी शामिल किए थे वो भी हमने इसके अंदर ही निकाल के शामिल कर देने हैं, यानी कि लहसुन और अदरक वो हमने इसके साथ ही रखना है। वो हमने इसके अंदर मिक्स नहीं करना, लेकिन हम इसके अंदर डालेंगे और साबुत ही रहने देंगे। उसको भी अच्छी तरह हम इसके अंदर फ्राई कर लेंगे। जब ये हमारा हल्का सा फ्राई हो जाए, तकरीबन 5 से 10 मिनट लगेंगे, और इसके अंदर आपने ब्लैक पेपर मज़ीद शामिल करनी है, जो कि आपने 1 चम्मच के करीब आपने इसके अंदर शामिल कर देनी है। इसके साथ ही हमने ज़ीरा जो है हमने भुना कुटा ज़ीरा वो भी इसके अंदर हाफ चम्मच के करीब इसके अंदर शामिल किया है। मसाले हमारे मज़ीद और नहीं जाएंगे, यही मसाले शामिल करेंगे। नमक क्योंकि हमने पहले भी शामिल किया था इसलिए अब नहीं शामिल करेंगे, और हल्दी भी हमने पहले शामिल कर दी थी, अब नहीं करेंगे। इसके साथ ही हमने जो यखनी बनाई थी वो हमने इसके अंदर वो शामिल कर देनी है, जो हमने निकाल के अलग की थी। मज़ीद हम इसके अंदर पानी शामिल नहीं करेंगे, इसी में अब हम इसको मज़ीद पकाएंगे। तकरीबन आपने 10 से 15 मिनट के लिए आपने इसको ढक कर अच्छी तरह इसको पकाना है, ताकि इसका मज़ेदार सी ये यखनी हमारी रेडी हो सके, और ये जो है गोश्त बहुत ही मज़ेदार और लजीज किस्म का बन सके। इसके साथ ही आपने हरा धनिया शामिल करना है, और इसको मज़ीद मज़ेदार बनाने के लिए तो आप इसके अंदर आप देख सकते हैं कि ब्लैक पेपर अगर आपको ज़रूरत है तो शामिल कर सकती हैं, वरना ये बहुत ही जो हमने डाली इतना मज़े का इसका फ्लेवर था कि आप हर वो चीज़ भूल जाएंगे जो आपने पहले खाई होगी, लेकिन ये आप याद रखेंगे, और बच्चे तो इसको उठा उठा कर ही खाएंगे कि हमें यही चाहिए। जो नहीं खाता गोश्त वो भी खाएगा। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ये आपकी तरफ से प्यार और मोहब्बत होती है। और इसके साथ ही मैं इजाज़त चाहूँगी, आपको मेरी ये कश्मीरी डिश कैसी लगी, और मुझे कमेंट्स में आपने ज़रूर अपनी राय देनी है। इसके साथ ही अब दे मुझको इजाज़त, फिर मिलूँगी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।